नमस्ते दोस्तों, ओशन मैकेट्रॉनिक्स में आपका स्वागत है। ये है हमारा CNC स्टोन कार्विंग और कटिंग मशीन। ये हमारा स्टोन मशीन के लिए बनाया गया नया और हैवी मॉडल है। इस मशीन में 7.5 किलोवाट की कार्विंग स्पिंडल के साथ साथ ब्लेड कटिंग के लिए भी स्पिंडल है, जिससे यह मशीन स्टोन पर कार्विंग के साथ कटिंग भी कर सकता है। हम इसमें कटिंग का ट्रायल शुरू करते हैं। आप देख रहे हैं ब्लेड ने फुल RPM से घूमना शुरू कर दिया है। अब मशीन प्रोग्राम के हिसाब से स्टोन पर कट लगाएगा और हमारी डिजाइन के अनुसार कटिंग शुरू होगी। स्टोन पर कट लगाते समय ब्लेड फ्रिक्शन से ज्यादा गर्म ना हो जाए और कट भी प्रॉपर मिले, इसलिए इस मशीन के साथ कूलेंट पंप और कूलेंट टैंक है, जिससे मशीन लगातार ब्लेड के ऊपर कूलेंट डालती रहती है। साथ ही साथ इस वीडियो में आप कार्विंग भी देख रहे हो। कूलेंट का उपयोग भी कार्विंग के साथ सेम रीजन से किया जाता है। लगातार कूलेंट गिरने की वजह से अमूमन बेड पर जल्दी जंग लगने की संभावना बढ़ जाती है, इसलिए हमारे इस नए मॉडल में बेड और स्ट्रक्चर की डिजाइन इस तरह से बनाई है जिससे कूलेंट बेड पर से सीधा स्ट्रक्चर के नीचे कूलेंट टैंक में चला जाए। इससे बेड पर ज्यादा टाइम कूलेंट भी नहीं रहता और ज्यादा कूलेंट का बिगाड़ भी नहीं होता। साथ ही आप हमारे मशीन की कटिंग और कार्विंग क्वालिटी देख ही रहे हैं और आप जानते भी हैं कि ओशन मैकेट्रॉनिक्स की मशीन मतलब क्वालिटी मशीन। ऐसी ही क्वालिटी मशीन बनवाने के लिए आप हमें यहां कांटेक्ट कर सकते हैं। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।